एक तोता को सोने का हीरा मिलता है। तोता फावड़े से हीरे को जमीन में बोता है, फिर हीरे को सोने का पानी डालता है। हीरे का पेड़ धीरे धीरे बड़ा होता है और उस पर बहुत सारे हीरे आ जाते हैं। तोता हीरों को तोड़कर एक कटोरी में लेता है और फिर उस हीरो से एक घर बनाता है। दूसरे तोते भी मदद करने आ जाते हैं। तभी वहां एक राक्षस आता है और हीरे के पेड़ को उखाड़कर फेंक देता है। दूसरे दिन तोता पेड़ के पास जाता है, टूटे हुए पेड़ को देख कर रोता है, क्योंकि तोते के इतनी मेहनत के बाद भी आप लोगों ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।